धरती के ये 5 जानवर भी हैं। ढीले चलते हैं। फैक्ट नंबर 1, स्नेल्स की तरह ही दिखने वाली स्लग भी काफी धीमी होती है। 0.19 किमी प्रति घंटा इनकी रफ्तार होती है। फैक्ट नंबर 2, भालुओं की एक प्रजाति कोला भी सबसे धीमी है। देखने में सुंदर से ये जीव रफ्तार के मामले में तेज तर्रा दौड़ने वाले जीवों से जुदा है। फैक्ट नंबर 3, कछुओं की प्रजाति सबसे स्लो होती है। दिलचस्प बात है कि वे लगभग 200 साल तक जिंदा रहते हैं, पर कुदरत ने उन्हें रफ्तार नहीं दी। इनका वजन 300 किलो तक होता है। फैक्ट नंबर 4, स्नेल भी बेहद स्लो होती है। 1.4 सेमी का सफर ये 1 सेकंड में कर पाती है। फैक्ट नंबर 5, स्लॉथ भालू जैसा एक जीव होती है जिसे ढीलेपन का पर्याय भी समझा जाता है। 0.12 किमी का सफर वह 1 घंटे में तय कर पाता है।